अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? आज मैं आपके साथ गाजर के हलवे की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। वैसे तो अमूमन गाजरों को कद्दूकश करने में बहुत ज़्यादा टाइम लगता है। तो मैंने इन गाजरों को पहले छील लिया था। छीलने के बाद इनको धोकर मैंने इनको छोटे-छोटे पीसेज़ में काट लिया था। काटने के बाद मैंने इनको बॉयल कर लिया है। आप पानी या दूध किसी भी चीज़ के साथ इनको बॉयल कर लें। जब ये अच्छे से बॉयल हो जाएँ, उसके बाद आप इनको हैंड बीटर से या मैनुअल बीटर से आप जो है उसको वो मैश कर लें। तमाम गाजरों को अच्छे तरीके से मैं मैश कर लूँगी। इस तरह से बहुत ही जल्दी जो है वो हलवा तैयार हो जाता है। तमाम गाजरों को मैश करने के बाद अब मैं इसके अंदर शामिल करूँगी चीनी। चीनी डिपेंड करता है कि आपकी गाजरें कितनी मीठी हैं। अगर आपकी गाजरें मीठी हैं तो उसके अंदर चीनी कम जाएगी। तो मैंने इन गाजरों के अंदर डाली है 1 से डेढ़ कप चीनी। चीनी आप जो है वो अपने टेस्ट के मुताबिक कम या ज़्यादा कर सकते हैं। मैं इनको इतनी देर मिक्स करूँगी कि चीनी के दाने जो हैं वो ख़त्म हो जाएँ। इसके बाद मैंने इसके अंदर डाला है इलायची का पाउडर 1/4 टीस्पून। आप इसके अंदर साबित इलायची भी डाल सकते हैं। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। अब मैं इसके बाद इसके अंदर शामिल कर रही हूँ कुकिंग ऑयल। कुकिंग ऑयल मैंने इसके अंदर 1 कप लिया है। कुकिंग ऑयल डालने के बाद हम इसको अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे। ऑयल डालने के बाद जो है अब हम इस हलवे की अच्छी सी भुनाई कर लेंगे। इतनी भुनाई करेंगे कि ऑयल जो है वो सेपरेट हो जाए। जैसे ही हमारा हलवा जो है वो अच्छा सा भुन जाएगा, इसके बाद मैं इसमें शामिल कर रही हूँ खोया 1 कप। खोया भी आप अपनी मर्ज़ी से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। और अगर आपके पास खोया नहीं है तो आप इसकी जगह ड्राई मिल्क पाउडर भी डाल सकते हैं। खोए को मैं अच्छी तरीके से हाथों से मसल के डालूँगी। उसके बाद मैं इसको मिक्स कर लूँगी। खोया डालने के बाद अब मैं इसके अंदर कुछ ड्राई फ्रूट्स डालूँगी, जिसमें मैंने लिए हैं किशमिश, नारियल, कटे हुए बादाम। कुछ बादाम को मैंने छिलके के साथ काट लिया था और कुछ को मैंने पानी में गीला करके उनका छिलका उतार लिया था। वो भी मैं इसमें शामिल कर रही हूँ। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। अल्लाह हाफ़िज़।